हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का सुबह मतलब बहुत बारिश हो रही थी जब मैं कहाँ से आई थी, हरी शंकर से आई थी। ओके, तो गाइस हरी शंकर से डायरेक्ट मैं आई ड्यूटी पे, मतलब मानना पड़ेगा मेरे को। सुबह बारिश हो रही थी तो छतरी लेके आई थी और अभी थोड़ा ओके वही मैं लंच के लिए जा रही हूँ और उधर बहुत सारा काम पड़ा है क्योंकि थोड़ा सर्दी लग गया मेरे को। जो कपड़े पहन के गई थी ना वो सब अभी साफ करना पड़ेगा क्योंकि 7:20 को घर आके पहुंची और 8 बजे ड्यूटी आ गई। मतलब मेरे को नहाना धोना फ्रेश खुद का फ्रेश होके ही आना पड़ा। थोड़ा बहुत ज़्यादा सर्दी लग गया यार, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। मेरा बाल भी अब तो नहीं सूखा। माय गॉड, मेरा रूम सब कुछ तो साफ किया हुआ है, बस यही सब लेके साफ करना है। सबसे पहले बाल्टी लाती हूँ। उधर भी बाल्टी में भी मैंने कुछ कपड़ा डाल के रखी हूँ गाइस, ऐसा मत समझ के नहीं है। सुबह जो नहाई थी ये वाला, इधर से लेके जाऊंगी और वॉशिंग मशीन में डाल दूंगी, काम खत्म है ना। ये जो कल किसी ने कुरकुरे खाने के लिए दिया था लेकिन मैंने नहीं खाया, सॉल लेके गए थे। और ये पैंट, फिर ये सब पे, और ये तो बोलबम का ड्रेस है जो कि मैंने पॉलिथीन में डाल के रखी थी क्योंकि ये थोड़ा गीला है इसलिए। तो बारिश रुक गई और मेरा आंख में नींद है, ऐसे दिख रहा हूँ। अभी इसको लेकर वॉशिंग मशीन में डालते हैं। लेट्स गो। हाय गाइस, हाय अच्छे वाला हाय नहीं, बुरे वाला हाय, क्योंकि मेरा काम जो था ना वो ख़त्म कर ली। मतलब वॉशिंग मशीन में कपड़े डाल के आई, खाना खाई, बर्तन धोए। मम्मी कोई तो मर गया इसलिए गई है। और बारिश इतना गुस्सा आ रहा है ना। इट्स ओके यार, नॉर्मल ओके, बट रोज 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 ना क्या। फिर से ऑफिस जाना पड़ेगा, फिर मेरे को कल को कोरापुट का काम है, क्या करूँ और क्या छोड़ूँ यार। अभी मुझे सर्दी लग गया और मैं क्या लाई बताती हूँ, नाक पसने के लिए, क्योंकि ज़रूरत है भाई। अभी चलना पड़ेगा 10 किलोमीटर। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मुझे सर्दी लग गया और इस रुमाल की ज़रूरत है, सॉक्स पहन जाऊँगी। और आज मैंने अदरक वाला चाय पी थी, चाय मतलब रेड टी। बहुत भयंकर सर्दी लग गया और मैंने कल ड्यूटी गई थी, जैसे आप लोग को दिखाए थे। आई थिंक, मुझे पता नहीं, मतलब कल से बहुत भयंकर से सर्दी लग गया तो मुझ में और पेशेंस नहीं रहा। मतलब पूछो ही मत यार, उस नदी में मैं बहुत अच्छे से डुबकी लगाए, मतलब पाजाम पानी उठाए। नाक बंद, ऊपर से मौसम भी सही नहीं है और सर्दी लग गया, पूछो ही नहीं। मैंने तब, और ये तो मैंने ऑलरेडी 3 रुमाल धो करके सुखा कर रखी, और ये थोड़ा सा गीला है फिर भी मैं लेके जा रही हूँ क्योंकि मेरे पास नहीं है। और मैं सोच रही हूँ कि आज मेरे दोस्त लोगों की ऑफिस में वो लोग चाय वगैरह बना के पीते हैं ना, मैं उधर जाऊँगी और अदरक वाला थोड़ा अच्छे से बना के, जैसे काढ़ा जैसे बना के खाऊँगी, मतलब पीऊँगी। मेरा नाक ऐसे क्या करना चाहती थी ओह, मैंने हाँ ये भी ले जाऊंगी। क्या बोलते हैं, ये थोड़ा मतलब ऐसा कान वगैरह दर्द हो रहा है ना, तो ये काम करेगा, तो इसको लेके जाऊंगी। फिर मेरा आईडी गेट पास कहाँ फेंक दी, मुझे भी ले रहा है तो यार। इधर कैसे दिख रही हूँ, रुमाल हाथ में, जैकेट पहन के रखी हूँ, फिर सॉक्स लगा के तो रखी हूँ। मुझे हाथ में कुछ चाहिए और एक कान में कुछ कवर करने के लिए चाहिए। लेट्स गो गाइस। आज मैं खा रही हूँ बड़ा सा पूरी
और ये लोग खा रहे पता नहीं क्या, और वो तो हमेशा लाइव पे ही हकते रहते हैं। और देखो ये औरत को जानते हो? हम जा रहे हैं गार्डन के अंदर, किस लिए? क्योंकि हमें लाना है भाई, बढ़िया लगती चल आगे भीतर चल थिला मु भी देखी एटी नहीं खरा बेले भल लगे, वर्षा बेले एमती साप किए जाने कही हेनी जे यारा तेरे पड़ूला लो गोटे अच्छी तुलसी गच, आम तुलसी गच आस ये गोटे थिला बटे देखा जाऊनी, मुझे अंकल को पचार के आसे ये मिलला आस ना आस तुम आसले ही तोड़बी ये अच्छी आम बुली बुली जाऊँ ये बहुत ज्यादा बड़ बड़ गछ अच्छे। ओ ये रोज पार्क, अच्छा इसकी पूजा है कल को, मतलब शनिवार क्या रे सैटरडे उनका पूजा होता है, तो आज वो फ्लावर वगैरह लेगी। हम आए हैं रोज गार्डन में, लाइक हमारा काम छोड़ के आए हैं। देखो इसमें रोज येलो कलर है, ब्लैक कलर है, पिंक कलर है, पर्पल कलर है, सब कुछ है इधर, बहुत ज़्यादा गार्डन है। देखो कहीं इसकी ना क्या कोई वा मागी कि नवा अपेक्षा तोड़ी ने तो रेडी देख मुंडे लगे इच्छा होची मते फोन कर चुकी गला बाला को चल आज मौसम बढ़िया अच्छे भाई, खरा हो जाऊँ। ओह माय गॉड, वाओ हेलो, सुंदर लगे कंटा टिके लगी गला हाथ रे सेठ बसी थी बाडा बोलती मिमी अपा हम गला पे बगीचा रही मिमी अपा ए ऑफिस बिसरे देखि गला पे गार्डन अछि गार्डन भाई मु फुल देखेबी हला चारियाडे फुल अछि गाइस बहुत ज्यादा। ओ माय गॉड पिंक पिंक एटा कोन करेंट ना कोन खाली हळदी अछि, पिंक कलर अछि अच्छी तो सब कलर अच्छे, एटा व्हाइट कलर, एटा होची पिंक कलर, रेड कलर। ए गछ टिके मते मिलले मु नहीं जाई थांती और अच्छी साड़े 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 बहुत ज्यादा अच्छे। देखो फूल बहुत ज्यादा अच्छे ना, सेन अवतार पूजा अच्छे। तुम घर आउ तेरे खाइबा पय डाक मते काई मम्मी दे तुम गण देखा दे ए लाइट पडुनी अंधार होचे एडी कोडे गले मम्मी दे तुम गण देखा दिके हेलो हेलो अब तो बैक कैमरा कर छु ओहो हेलो ब्लॉग ब्लॉग नाइटी पिजी कोइला मम्मी दे ए कलर तमर अछि ले मम्मी दे हां देखियो हाय गाइस से बाहर बस बंदे हैं। तो आज हम आए हैं क्या बोलते हैं रोज का गार्डन में, पानी पानी पीने आओ फूला का थोड़ी आएगी तो थोड़ा बहुत घूम लेते देख लेते, ये मज़ा है। पहली बार गार्डन रोज गार्डन जैसा लग रहा है क्योंकि चारों तरफ रोज रोज है और आज का मौसम इतना प्यारा है, इतना सुहाना है। ओ माय गॉड इस मौसम को प्यार हो जाता है। एडी एडी नंदिता एक नंदिता एडी अछंती लास्ट अछंती कुछ इधर का लोग जो काम करते हैं ना रोज का कैरिंग करते हैं, टेक कैरिंग। भाई ये गिर गया, मैं निकाल दूंगी, मैं छप थोड़ा बहुत हरा में तो ठीक है, उनको बात कर लेते हैं। ओके फूल चाहिए बोल के वो देगा कि नहीं पता नहीं, ठीक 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 थोड़ी देली भाई आसे देख लो ये गोटे पद्म फूल भाया देखा जाउची। हाँ ये आस आस कोई देवा ये आसुन तो लाज कौन देले देल नहले ना के सुंदर सुंदर फूल अच्छे आसे मु कहूँ भाई ना ये केतटा फूल दरकार देबे कि पूजा अच्छी नहीं तुम तोली दियो से पटर लुचे कि शनि पूजा अच्छी ना तार काली को तो काढ़ी ने हौ धन्यवाद। अबे कहते कि
मैंने सार देखले गाड़ी करेंगे टिके देखिकी तोलिकी पलाओ कहते चल धन्यवाद भाई पेट टे बन एटा ना एटा ना कौड़टा तू टे तले पॉलिथिन आनी आम लुचे था कि ना सामने आड़े हाँ सेमतीटा भी नहीं जाए काली तो हम नुहे ऐसे हलदी हलदी सब गचर गोटे दुईटा तोड़ ना तू तोड़ परा बेस तोड़वा ना गोटे दुईटा नौलु व्हाइट कलर दरकार नहीं तुम घर अच्छी कि ये एपटे एपटे आम एत लालची बोले आमको जना ना आण कि मत तो चूज कर भी टाइम लगे कहला बड़ा अबे लुचे दे गोटे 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 बहुत सुंदर है मत तो क्या गोटे बॉयफ्रेंड को दबा इच्छा हो केते सुंदर अच्छी गाइस ठीक अच्छे मुझे गोटे नेबी आ जन को देवी इतना सारा चूड़ा के लिए देखो माँ देखो अबे से हाथ रे दुईटा धरी थाऊ धरी था नले से माने भाबे कि चोरी करूछु गाइस चोरी करूछु भाई भाई अबे हाथ रे दुईटा धरी ता पचारिले कहि होबे नि केतकी बोली खरा अछि टेस्ट करे सब दिन बहुत दिन तो वेट कर नथिला हम खाइबु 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 बोलते भुवनेश्वर खाइला था बढ़िया थिला न भुवनेश्वर खाइला करबे मिठाई की दुकान देखो कितना सुंदर सुंदर है मुझे ये वाला पसंद है और ये वाला ये मुझे बहुत पसंद है कुरुम कुरुम होता है ये वाला इसलिए मुझे ये पसंद है और बाकी मुझे ये पसंद है ये वाला और ये छेना कोड़ा एडे कोड़ा एडे खाई के देखबी और एटा एक्चुअली कोन एटा जूस गुड़ा बनै लोग ये मिठा आने चलते भाई ना ये लड़का नहीं ये रसगुल्ला है खास नहीं मुझे देखा जोड़ बजे टाइट है खाना इधर वाला मार के 20 रुपए पीस मेला बंद आप किधर आए हैं याद नहीं जाने सर पार जा छोटे अरे दादा वाटर पार्क फोटो उठाई देवी है उनको देखो उनको सच्चा दोस्त कहते हैं सेम सेम पहन के हीरोइन बन रहे हैं जुगाड़
ଆଜି କର ନା ହଉ ଠିକ୍ ଅଛି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା ବେରେ ଥାଉ ବେ थैंक यू ओह माय गॉड को दिया था रोज दिखाओ थोड़ा आज फ्रेंडशिप डे है क्या नाम फ्रेंडशिप डे गर्लफ्रेंड डे और सिस्टर डे समथिंग है ये कभी जिंदगी में फूल मेरे को नहीं दिया और मैं उसको फूल दी दिखा ओह माय गॉड मर गया यार सुबह लेके आई थी ना वो वाला इसको दे दी मैंने और ये मेरे को इधर से दिया फ्रेश वाला थैंक यू देखना पॉकेट पशुची बाप रे ये कदर मु तो एते प्यार से देइची होगबा पॉकेट पशुची इधर लगा लेती हूँ